नमस्कार मेरे सभी दोस्तों को, मैं वैद्य के वशिष्ठ आरोग्य क्लिनिक से। और दोस्तों, मैं इस वीडियो में कफ विकारों से संबंधित कुछ बेहतर जानकारी देना चाहूँगा। दोस्तों, शरीर में कफ बढ़ने से नज़ला जुखाम की समस्या जो है वो अधिक बढ़ जाती है और गले में इन्फेक्शन होना, गले में खराश रहना, कफ बनना, जो ये समस्याएं हैं, इसके निवारण हेतु एक बहुत ही अच्छी रामबाण औषधि के बारे में बताने वाला हूँ, जिसके इस्तेमाल से कफ विकारों पर पूरी तरीके से नियंत्रण किया जा सकता है। और दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो कृपया मेरी पोस्ट पर लाइक, फॉलो व शेयर करें। वह उपचार हेतु आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर है 9560662376। और दोस्तों, मैं इस औषधि के बारे में बताना चाहूँगा। ये मुलेठी चूर्ण आप चाहे साबुत भी ले सकते हैं या